नमस्ते, स्वागत है आपका हमारे इस चैनल पर जिसका नाम है मिराकल हीलिंग चिप। तो देखिए आंटी जी, जैसे आंटी जी की तकलीफ है तो तकलीफ के लिए आंटी जी को हम ये चिप लगवाएंगे और उनकी तकलीफ जानेंगे। नमस्ते आंटी। नमस्ते। नाम बताइए आपका। चंद्रकला रावसाहेब खंडागळे। चंद्रकला रावसाहेब खंडागळे। हाँ। आपकी एज, वय किती आहे तुमचं? 50 इयर्स है उनके। कुठून येता तुम्ही? येरोडा। एरोड़ा से आते हैं। एरोड़ा से इतना ये आया, ये तक आया। एरोड्यापासून इथपर्यंत आलात ना तुम्ही? हाँ। कौन बोला? कोणी सांगितलं तुम्हाला? शैलेश चव्हाण। शैलेश चौहान जो हमारे मेंबर है, उन्होंने आंटी जी को बताया। हाँ। तो आंटी जी, आपकी क्या तकलीफ है? तुम्हाला काय त्रास है? दम लागतो, गुडघे दुखते, वजन वाढले जास्त। ओके। तो आंटी जी की जो तकलीफ है, ये नी पेन है उनको, ओबेसिटी है, और जैसे है वो ब्रेथलेस होते हैं, चलने के समय उनको ब्रीदिंग प्रॉब्लेम है, ब्रेथलेस होते हैं। हा दम तुम्हाला कधीपासून लागतोय? वजन वाढल्यापासून। वजन किती दिवसापासून झालं? वजन एवढं वर्षभरात जास्त झालं। ओके। आणि जो गुडघ्याचा त्रास आहे तो किती दिवसापासून आहे? तो खूप दिवस झाले, त्याला जवळजवळ 10 वर्ष झाले। 10 साल से आंटी जी की जो नी की जो शिकायत है वो 10 साल से। हाँ। उसके बाद 1 साल पहले उनका जो ये ओबेसिटी है, वो ओबेसिटी उनकी बढ़ गई, और वो ओबेसिटी बढ़ने के कारण से वो ब्रेथलेस होते हैं। तो ठीक है, हम आपको जो ये चिप है वो कैसे लगवाकर आपको जो राहत है वो राहत कैसे मिलेगी ये हम आपको बताएंगे। और किसी को अगर ऐसी तकलीफ हो तो इस वीडियो को आखिर तक देखना जरूरी है। चिप कैसी लगवाती है वो भी सीखना जरूरी है, और ऐसी किसी को अगर तकलीफ होगी तो ये वीडियो शेयर करना भी जरूरी है। तो ये आपको कैसे है? कितने दिनों से ये ऐसा हो रहा है? ये ईचिंग, ऐसे खुजली जो है वो खुजली कितने दिनों से है आपको? 4-5 महिने झाले, पण आता ही जास्त यायला लागली चेहऱ्यावर। ओके। पहिली अंगावर होती सगळ्या। पहिले जो आपली शरीर पहिलं पूर्ण अंगावर होती, हाँ। आणि आता ही 4-5 महीने झाले हे इथे पण खाज चेहऱ्यावर येते यायला आहे, लागली। खाज जैसा। हाँ। तो पहले इनको जो ये ब्लैकनेस था, जो ये जो स्किन इन्फेक्शन जो था ये पूरे शरीर पर था। फिर हाँ। अभी जो 5 महीने हो गए, ये उनके चेहरे पर भी ये स्किन रैशेस जो है वो ऐसे आ रहे हैं। खुजाने के बाद ऐसे जो रैशेस है, हाँ। कीजिए, हाँ। ऐसे रैशेस है, ये रैशेस उनको आ रहे हैं। ठीक है, इसके हाँ। लिए भी हम आपको बता देंगे कैसे करना है। हाँ। फिर से एक बार जाइए। आइए। शुरुआत करेंगे हमारे पहले पॉइंट से, जो है लीवर। और तो ये लीवर पॉइंट जो है हमारा अंगूठा, ये दूसरी उंगली के यहाँ से बीच में। इतना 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 हाँ बाप रे। इधर इधर है ना, इधर में हमारा लीवर। यहाँ जो है हमारा लीवर है। हाँ, इतना इतना एकदम हळू दाबते। तो ये दर्द है ना, क्या है कि बहुत तकलीफ ज्यादा है। ओ इतना यहाँ तक है। बाप रे। है ना, यहाँ से आपको हमारा मसल, पूरा मसल ये लीवर पॉइंट से कंट्रोल हो सकता है। तो ये जो है यहाँ पे फर्स्ट अगर लगाएंगे तो हमारे पूरे बॉडी के जो मसल्स है वो यहाँ से कंट्रोल हो जाते हैं। इतना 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 हाँ, बहुत तकलीफ है बाबा। बस सहन करा थोड़ा सा। अरे बाप रे। और अच्छे हो जाएंगे। ये सेकंड का हाथ, ये जो दूसरा है यहाँ पे हार्ट। या इतना इतना छोटा ये पैरों में आपका इतना मोटा ये ऐसे ये कितना वजन देना है? हाँ देखो, ये इतना छोटा है आपका ये का, लेकिन आप कितना वजन, कितना 100 का ऊपर है। हाँ। 100 ऊपर है। हाँ। कितना? किती 110 केलं होतं। किती होतं तेव्हा? एक महीना के पहले कितना होते हैं? किती होतं तेव्हा? 104।
엑소짜르. 엑소짜르. anyway, 엑소가 운빨이네. 어? काय नाही या या कमी देखो होईल. देखो आपको ये वजन है ना ये वजन ये पूरा इन्फ्लेमेशन है इन्फ्लेमेशन ये जो वजन है ये पूरा आपका इन्फ्लामेशन है. बहुत ये अभी पूरा दुख रहा है हाँ? यहाँ से आपको ये सर्कुलेशन बराबर करना चाहिए इधर यहाँ से आपका जो सर्कुलेशन है वो अच्छे से हो जाएगा, एनर्जी भी आएगी. यूरिन ब्लैडर में देना है यूरिन ब्लैडर में ना ये स्पास देंगे ये यूरिन ट्रैक में देना है यहाँ से यूरिन ट्रैक लगाएंगे हम. ये यूरिन ट्रैक इधर में इधर लाइन इधर तक पूरा इधर पे यूरिन लाइन में ये चिप से आपसे ये फ्लैट यही. चिप है, ये फ्लैट चिप से ऐसे यूरिन ट्रैक में आपका लगाना हौज है. बंद का है आपका हौज बंद करना चाहिए आपके कुटे काका खाली आहे. कर सकता है ना नीचे का. हाँ. हाँ 1 सेकंड थोड़ा यहाँ से ऐसे लगाना है. हाँ, और इनका ये ना फ्लावर चिप इधर पे ओके. देना चाहिए तो ये जो फ्लैट चिप है ये यहाँ पे लगाएंगे हम. ये जो हमारा है ये कोलोन का लार्ज इंटेस्टाइन या कोलोन या इधर में कॉन्स्टिपेशन का पॉइंट तो यहाँ इधर से में. आपका कोलन है, कॉन्स्टिपेशन है, ये यहाँ तक ये पॉइंट है. थोड़ा अगर नहीं है दुखता है अभी दुखता नहीं है दुखतंय ना. अभी पहले से ज्यादा दुखता है नाही नाही पहिल्यापेक्षा कमी पहले से झाला कमी दुखायचा. जी वही आहे. वही है ते तकलीफ. यहाँ का और यूरिन ब्लैडर इधर में ये जो है यूरिन ब्लैडर है ये. और सुजन का पैकेज इधर हाथी नहीं दिख रहा है हाथी का है ये सुजन सुजन देखो हाँ सुजन. सुजन हाँ पूरा इधर पानी पानी है, सब में पानी भरा ये हुआ है. बरोबर निकाल लेना चाहिए पानी बरोबर निकाल लेना चाहिए लेकिन इतना सुजन है ये ना इधर ये में कैसे निकलने का है. यहाँ से ये निकालना है, अभी इससे निकालना दिखाएंगे दिखाएंगे कैसे निकलना है वो दिखाएंगे. देखो ये हड्डी इधर है. इधर हाथी है हाँ हाँ इधर हाथी का नीचे हाँ. हाथी का पीछे ना नीचे ना नीचे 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 हड्डी के नीचे इधर में पॉइंट लगाना चाहिए वहां पे भी एक पॉइंट लगाना है, यहाँ पे नहीं है. यहाँ से करना चाहिए ओके. ये इधर हाथी ये हड्डी लेकिन है. इतना ये सुजन स्वेलिंग से नहीं दिख रहा है 1 2 3 4 इधर में तो बहुत सूजन है. इधर तो पे। वहां पे एक पॉइंट लगाना जरूरी है. इधर पे यहाँ पे और इनका नी पेन बहुत नी पेन है ना आपको घुटने की भी बहुत शिकायत है ना. हाँ इधर पे नी पेन का इधर से 1 2 3 4 यहाँ पे दबाना चाहिए तो यहाँ पे जो है अपने नी के लिए जो घुटने के लिए है यहाँ पे लगाएंगे. 1 हाँ इतना उसको आया तकलीफ है. तकलीफ है आया तकलीफ है ना भैया. आया कोरियन मीन्स आया सेम है आया अरे बाप रे. अरे बाप रे थोड़ा सा सहन करा. या ये देखो ना छान वाटेल तुम्हाला. बहुत सूजन भी है, बहुत स्वेलिंग बहुत है. ये मोटे मोटे झाले पाय. मत या अभी अभी 4 दिन हो गया, कम हो गया ना, इतना मोटा मोटा हो गया था पाय. आधी तो ये दो हाथ द्या. ये पोजीशन आपको ये हाथ पे नहीं है, सिर्फ पैर पे सूजन है. यहाँ से ठीक है. इधर पे कंट्रोल सकते हैं यहाँ पे आपको दम दम लगता लगता है. है ना तुम्हाला. हाँ हाँ. हाँ. दम लगता है यहाँ से इधर इधर दम लगता है इतना अरे बाप रे इधर और इनका दमने से बोलते देखो इधर में इधर ये फ्लैट चिप इधर पे लगाना चाहिए. अशी लावायची इथं मी चिप.
ये ना, ये बेंडिंग, ये का है, यहाँ से आपको सर्कुलेशन, अच्छा अच्छा. इधर हाँ दम. तुमचं जे आहे ना दम लागतो ना तुम्हाला चालताना ते तिकडून कमी होईल. पूरा यूज किया. सगळं लावलं तुम्हाला. कैसे लग रहा है अभी? तो कैसे है अभी? अभी दुख रहा है, हाँ लेकिन कैसे लग रहा है? अच्छा लग रहा है. अच्छा लग रहा है. कैसे अच्छा लग रहा है? ये अभी दबाने से अच्छा लग रहा है. दबाने से अच्छा लग रहा है. हाँ ये ऊपर दर्द होता है, नीचे से अच्छा लगता है. ये दबाए ना हाँ, तो अच्छा लगता है. अच्छा ये लगता ऊपर है. से दबाए ना तो दर्द होता है. दर्द नहीं है. यहाँ से आपको है ना, आपको आंख, हाँ इधर से बहुत तकलीफ होता है. इधर में आंख है तुमचे ना, डोळे आहेत ना. इधर पे आंख या पूरा इधर से कंट्रोल करना है. आंख छाके आना है. 어쩔까요? वापस लग रहा है, फ्रेश लग रहा है. असं ते दबतंय का फिर- चालताना? फिर- परत एकदा चाला. पहले से थोड़ा अच्छा है, आसान है. वापस पहिल्यापेक्षा आता जरा चांगलं वाटतंय का? तस तस चालेल. गुडघे. 그러게. 오케이. उठो. पहले से कैसे? उठो, बैठो, पहिल्यापेक्षा कसं आहे आता? उठो. लागतोय. दम लगता है. ओके. बैठो. ओके, ठीक है. ठीक है. तो आंटी जी आपको लगाने के बाद अच्छा लग रहा है? हाँ थोड़ा हल्का हल्का लग रहा है. थोड़ा हल्का हल्का लग रहा है. हाँ ओके. तो ऐसे ही अगर आप हर रोज करोगे तो जो हल्का हल्कापन है और अच्छा महसूस होगा. उसके साथ जो आपको सांस लेने की जो तकलीफ है उसमें हाँ. भी राहत मिल जाएगी और ये पेन है उसमें भी आपको राहत मिल जाएगी. तो इसको कंटिन्यू करना बहुत जरूरी है. ठीक है करेंगे. धन्यवाद.